ये गाय अपने बच्चे के साथ खेतों में चल रही होती है। अचानक एक कमीनी बिल्ली इस बच्चे को उठा के भाग जाती है। गाय भी इसके पीछे बच्चे को बचाने के लिए बहुत तेज भागती है, लेकिन ये बिल्ली बच्चे को अपनी फटीचर स्कूटी पर बिठा के स्कूटी भगा डालती है। गाय रोती है और चुलबुल पांडे को फोन कॉल करती है। चुलबुल पांडे उसकी बात सुनता है और तसल्ली देता है। वो अपनी बाइक भगाता है और उस कमीनी बिल्ली के पीछे लगा देता है। थोड़ी देर बाद वो बिल्ली को पकड़ लेता है और ले जाता है। ये शैतान बिल्ली जेल में भी तंग करने से बाज नहीं आती। वीडियो कैसी लगी कमेंट में बताएं और फॉलो करना ना भूलें।